12,000 साल तक यह सोया हुआ था, अफार रेगिस्तान की जलती रेत के नीचे एक गहरी खामोश नींद। फिर 23 नवंबर 2025 को धरती चीख उठी, एक भयंकर विस्फोट जिसने ईस्ट अफ्रीकन रिफ्ट की शक्ति को साबित कर दिया। राख का गुबार विशाल था, यह 45,000 फीट की ऊंचाई तक पहुंच गया। यह एक अदृश्य खतरा था जो जेट स्ट्रीम में शामिल होकर इथोपिया की सीमाओं से बहुत दूर तक फैल गया। यह एक महाद्वीप व्यापी खतरा बन गया। जैसे ही गुबार लाल सागर के ऊपर से गुजरा, हवाई यातायात रोक दिया गया। यह प्रकृति के प्रकोप और वैश्विक